हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग। मेरा नाम है आयुष और आप देख रहे हो आयुष डॉट ब्लेंड यूट्यूब चैनल। तो आज मैं जाने वाला हूँ नेहरू प्लेस मार्केट दिल्ली, क्योंकि मुझे कराना है अपना पीसी बिल्ड, जो कि गेमिंग प्लस एडिटिंग पीसी होने वाला है, जिसमें जो हमारे चैनल पर वीडियोस आएंगी वो एडिट होंगी एंड जो भी गेम प्ले होगा वो रिकॉर्ड करेंगे उस पर। और काफ़ी बढ़िया रहेगा उससे, क्योंकि मैं एक AMD का प्रोसेसर यूज़ करने वाला हूँ विद APU। और अगर देखते हैं कि ग्राफिक कार्ड बजट में रहा तो ग्राफिक कार्ड भी लगवा लेंगे। और जो भी पीसी के कंपोनेंट की प्राइसिंग वगैरह होगी वो मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा। और बाकी सारा जो भी मैं कंपोनेंट्स यूज़ करने वाला हूँ उसमें वो सारी चीज़, उसकी डिटेल्स मैं आपको वीडियो के एंड में देता हूँ। जब तक शॉर्ट एंजॉय करो आप। अभी हम लोग निकल चुके हैं नेहरू प्लेस मार्केट के लिए एंड वहाँ पहुँचते पहुँचते अभी काफ़ी टाइम हो जाएगा, मतलब 1-1.5 घंटा तो लगता ही है, देखो यहाँ से। और बाकी चल रहे हैं अब। अब यहाँ से निकलते निकलते ही कम से कम 15-20 मिनट तो यहीं लग जाएंगे, बहुत ट्रैफिक है आज। तो भाई अभी पहुंच चुके हैं नेहरू प्लेस और अब जा रहे हैं शॉप पर। जैसा भी होता है दिखाता हूँ मैं आगे। भाई मैंने जो है ना पीसी बिल्ड करा लिया है एंड बस घर के लिए मैं निकल गया हूँ। और बाकी जो शॉप के रिव्यूज़ हैं और जो जो मैंने कंपोनेंट करे हैं, लगवाए हैं उसमें, वो मैं आपको घर पहुँच कर बताता हूँ और डिटेल में बताता हूँ कि शॉप का एक्सपीरियंस कैसा रहा। और बाकी सारी चीज़ शॉर्ट्स वगैरह जो भी होंगे बताता हूँ डिटेल में पूरा, कि क्या क्या लगवाया मैंने उसमें, एक्सपीरियंस शॉप का, और जिस शॉप से मैंने परचेज़ करा है उसकी डिटेल्स, सब चीज़ बताऊँगा।